नमस्कार दर्शक बंधु सत्यम ओडिशा आपको स्वागत। आसतु जानिबा पाणीपागर किछि गुरुत्वपूर्ण खबर आसुछि। बैक टू बैक दुईटी लघुचाप आज बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि होबार संभावना। दशहरा को भुजेब वर्षा अधिक वर्षा हो पारे। म्यांमार सृष्टि लघुचाप 30 तारिख बेलू ओडिशा उपकूल बंगोपसागर को आसीपे। 2 तारिख बेलू यह ओडिशा उपकूल पाखे रहिबो बोली जीएफएस मॉडल आकलन करिछि। यह प्रभाव में राज्य में प्रबल वर्षा हेबो बोली पूर्वानुमान करा जायछि। पाणीपाग विभाग आकलन अनुसार उत्तर अंडमान सागर और संलग्न म्यांमार उपकूल सृष्टि होइतिबा घूर्णिबलय प्रभाव में 24 घंटा भितर उत्तर बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि होइबो। यह प्रभाव में सोमवार केन्दुझर और मयूरभंज में प्रबल अति प्रबल वर्षा होइपारे। कोरापुट मालकानगिरी रायगड़ा गजपति गंजाम कंधमाल कलाहांडी सुंदरगढ़ बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर में प्रबल वर्षा होइपारे। उपकूल और आभ्यंतरीण ओडिशार अनेक स्थान में घड़घड़ी सह वर्षार आशंका अच्छी। 25 तारिख बेलू पूर्व केन्द्रीय संलग्न उत्तर बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि होबार संभावना रही। यह घनीभूत हो अवपात रूप नहीं पारे। यह प्रभाव में 27 तारिख जाए अधिक वर्षा हेबो बोली पाणीपाग विभाग पक्षर कहुଯାଇଛି। 23 और 24 तारिख में उत्तर दक्षिण ओडिशार बहु स्थान में प्रबल वर्षार संभावना अच्छी। 25 और 27 तारिख जाए दक्षिण ओडिशा में प्रबल वर्षा होइपारे। वरिष्ठ कृषि पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेन्द्रनाथ पशुपालक कहते 24 और 25 तारिख में बंगोपसागर पुणी लघुचाप सृष्टि हेब। 26 तारिख में यह गोपालपुर और विशाखापाटना मझिरे उपकूल छुईब। यह अवपातर रूप नेब। राज्य में 23 तारिख जाए वर्षा लगी रहिब। 24 तारिख बढ़ 25 रु भारी वर्षा हेब। जीएफएस मॉडल आकलन कहूछि चाइना सागर में एक लघुचाप होइछि। यह गभीर अवपात रूप नेब। 30 रे यार किछि अंशविशेष म्यांमार रे पहुंची ओडिशा उपकूल मुहाइब। किंतु अन्य मॉडल यह पूर्वानुमान करिनाहांती। 26 और 27 रे बात्या स्थिति सृष्टि पाई पाग अनुकूल रहिबो बोली आईएमडी बुलेटिन रे आकलन करिछि। किंतु 24 और 25 तारिख बेलू यह स्पष्ट हेबो बोली से कहते। 24 घंटे उत्तर बंगोपसागर सृष्टि हेबा लघुचाप फिका पड़िबो पूजार मजा। पछकु पछ ओडिशा मुहां 3टी लघुचाप आसुछि बड़ वर्षा। चलित वर्ष फिका पड़िबार दशहरा। उत्तर बंगोपसागर आगामी 24 घंटा मध्य सृष्टि हेबाकु जाउछि लघुचाप, जार प्रभाव केन्दुझर मयूरभंज समेत उत्तर उपकूल ओडिशा रे प्रचंड वज्रपात सह अति प्रबल वर्षा लगी रहिबो। एही दुईटी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। प्रबल वर्षा नहीं सुंदरगढ़ कंधमाल गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी भद्रक बालेश्वर को येलो वार्निंग मध्य जारी करा जायछि। गोटे लघुचाप दुर्बल हेला बेलू आउ एक लघुचाप 25 तारिख बेले धाना बांधुछि। पूर्व केन्द्रीय और संलग्न उत्तर बंगोपसागर सृष्टि हेबा लघुचाप पर यह पश्चिम और उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी 26 सेप्टेम्बर बेलू दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल आड़ को मुहाइब। पर अधिक घनीभूत हो लघुचाप पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर अवपात रूप नेब। यह 27 सेप्टेम्बर दक्षिण ओडिशा और उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल अतिक्रम कर संभावना रही। 25 और 27 सेप्टेम्बर मध्य आंध्र प्रदेश ओडिशा पश्चिमबंग उपकूल समुद्र अशांत रहिबो। 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर पवन बहार संभावना रही। एथिपाई मत्स्यजीवी मानक समुद्र को न जावाकू परामर्श दिया। समुद्र में थिबा मत्स्यजीवी मानक 24 सेप्टेम्बर सुधा उपकूल को फेरिबाकू सतर्क करा जायछि। प्रबल वर्षा बंगोपसागर सृष्टि है लघुचाप क्षेत्र। उत्तर पूर्व बंगोपसागर और आखपाख अंचल में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि। आसंता 24 घंटा मध्य पश्चिम और उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबा एही लघुचाप। आसंता 25 तारिख पाखापाखि आउ एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार संभावना रही। 26 तारिख पाखापाखि अवपात परिणत होबार अधिक संभावना रही। आउ 27 तारिख आड़कू ओडिशा उत्तर आंध्र उपकूल अतिक्रम करने नहीं पूर्वानुमान कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। लघुचाप प्रभाव में राज्य में विभिन्न स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं आकलन कर पाणीपाग केन्द्र। आज खबर ये जदि वीडियो भल लगे वीडियो की लाइक दिंतु। चैनल को नहीं चैनल को सब्सक्राइब कर रखि था। यह गुरुत्वपूर्ण खबर पाइबा। ब्यूरो रिपोर्ट सत्यम ओडिशा।